ओ वाह, ये क्या? ओह, ये तो एक बेबी का घर है। ओह, बेबी का घर तो बहुत ही सुंदर है। ओह, पीछे तो एक ऑरेंज कलर का पेड़ भी है। क्या ये ऑरेंज का पेड़ है? ओह, ये तो हमें पता करना पड़ेगा जी, क्या इसमें सही में ऑरेंज आते हैं कि नहीं। ओह वाह, यहाँ तो बेबी का एक और घर है। ओह, लेकिन इसमें तो बेबी नहीं है। बेबी कहाँ गई? इसमें तो बहुत सारी बेबी रहती थी। ओह, हमें तो ढूंढना पड़ेगा इसमें कि बेबी कहाँ गई। आइए हम लोग आगे देखते हैं। ओ नो, ये क्या? ओ नो, यहाँ तो कोई बर्फ में फंसा हुआ है। ओह, यहाँ तो किसी का पैर दिख रहा है। कौन है? ओ नो, ये क्या? यहाँ तो एक बेबी है जो पेड़ पे फंसी हुई है। नहीं, यहाँ तो दो बेबी है। ओ नो, दोनों तो पेड़ पे फंसी हुई है। ये दोनों पेड़ पे कैसे चढ़ गए? ओ नो, ये देखिए यहाँ तो। ओह, यहाँ जेसीबी तो काम पे लगा हुआ है। ये तो बहुत जल्दी जल्दी बर्फ हटाने का काम कर रहा है। ये देखिए माउंटेन। ओह, पूरा माउंटेन तो बर्फ से ढका हुआ है। लगता है कल रात यहाँ बहुत तेज बर्फबारी हुई है। लेकिन यहाँ बर्फ में कौन फंस गया है, ये तो हमें पता करना पड़ेगा। ओह, हमें जल्दी से जेसीबी की मदद चाहिए होगी। ओके, यहाँ एक जेसीबी आ चुका है। आइए हम लोग जल्दी से जेसीबी की मदद से बर्फ को हटाते हैं और देखते हैं यहाँ कौन फंसा हुआ है। किसी की जान खतरे में है यहाँ। ओके। ओ नो, यहाँ तो लगता है बेबी है क्या? ओ नो, ओ नो, ये क्या? ओ नो, यहाँ तो सही में बेबी ही है। ओहो, यहाँ तो दो और बेबी है जो बर्फ में फंसी हुई है। हमें इन्हें जल्दी से बाहर निकालना पड़ेगा। ओ नो, इनकी जान तो खतरे में है। क्या तुम पूरी रात बर्फ में थी? हाँ हाँ, ओ नो, ये तो पूरी रात बर्फ में फंसी हुई थी। ओहो, दूसरी बेबी को भी जल्दी से हम लोग बाहर निकालते हैं। ओके, क्या बेबी तुम भी पूरी रात बर्फ में थी? हाँ, ये देखिए, दोनों बेबी तो पूरी रात बर्फ में फंसी रह गई है। ओहो, और यहाँ दो बेबी तो पेड़ पे भी है। आइए हम लोग यहाँ जेसीबी की मदद से पेड़ से बेबी को नीचे उतारते हैं। ओ नो, जेसीबी तो उतना ऊंचा नहीं पहुँच पा रहा है। ओ नो, हमें तो क्रेन की हेल्प चाहिए होगी। ओके, हम लोग जल्दी से क्रेन को बुला लेते हैं। ओके, 1 2 3 बूम। ओके, यहाँ तो क्रेन आ चुका है। ओके, अब हम लोग क्रेन की मदद से जल्दी जल्दी से बेबी को नीचे उतार लेंगे। ओके, ये देखिए, ओ वाह, एक बेबी को तो हम लोग जल्दी से हम लोग नीचे इसको निकाल पा रहे हैं। ओके, एक बेबी को तो नीचे उतार चुके हैं, बहुत ही बढ़िया। ओके, यहाँ एक और बेबी जो पेड़ पे फंसी हुई है, इसे भी हम लोग जल्दी से नीचे उतार लेते हैं। ओके। ओ, ओ वाह, ये क्या? हम लोग यहाँ सभी बेबी को रेस्क्यू कर पाए हैं। ओहो, फोर्थ बेबी को भी हम लोग पेड़ से नीचे उतार चुके हैं। थैंक यू क्रेन, तुमने तो बेबी की जान बचा ली है। थैंक यू जेसीबी, तुमने तो बर्फ़ से बेबी को निकालने में हमारी मदद की है। बहुत ही बढ़िया। ओके, अब हम लोग ये बेबीज़ को जल्दी जल्दी उसके घर लेके जाएंगे। ओके, लेकिन ये बेबी इधर फंस कैसे गई थी, ये तो हमें पता करना पड़ेगा जी। ओ नो। ओके, हम लोग जल्दी से व्हीकल बुला लेते हैं। ओके, वाह, देखिए यहाँ तो एक व्हीकल आ चुका है। इसमें तो हम लोग जल्दी जल्दी से बेबी को लेकर उसके घर जाएंगे। ओहो, उसकी और सिस्टर्स वहाँ उसके वेट कर रही है। ओके, व्हीकल पे बेबी को जल्दी जल्दी से बैठा देते हैं। ओके, दो बेबी तो व्हीकल पे बैठ चुकी है। ओके, यहाँ हम लोग तीसरी बेबी को भी व्हीकल पे बैठा लिए हैं। ओके, एक बस बेबी बची हुई है, इसे भी हम लोग जल्दी जल्दी से व्हीकल पे बैठा लेते हैं। ओके, यहाँ सभी बेबी व्हीकल पे बैठ चुकी है। अब हम लोग जल्दी से इन्हें बेबी को अपने घर के पास ले जाएंगे। ओहो, इनकी अब हम मम्मा भी वेट कर रही है। ओ नो, ये क्या? ओ नो, यहाँ तो बस का एक्सीडेंट हो गया है। ओहो, यहाँ तो बहुत तेज एक्सीडेंट हुआ है। यहाँ तो दो दो बस है, एक तो टूर बस है, वाइट कलर का टूर बस, एक यहाँ तो येलो बस भी है, ये तो स्कूल बस है। ओ नो, आपस में तो यहाँ जोरदार टक्कर हुई है। ओहो, दोनों बस तो डैमेज भी हो चुका है। हमें अब इसे जल्दी से मैकेनिक के पास लेके जाना होगा और हम लोग को जल्दी से बस को ठीक करवाना होगा। ओके, यहाँ एक ट्रक आ चुका है। ट्रक में जल्दी से हम लोग बस को लोड कर देते हैं और जल्दी से इसे मैकेनिक के पास लेके जाते हैं। हमें तो इसे जल्दी से ठीक करवाना होगा। ओके, ये देखिए, यहाँ दोनों बस ट्रक पे लोड हो चुका है। बहुत ही बढ़िया। अब हम लोग बहुत जल्दी में इसे मैकेनिक के पास ले जाएंगे, इसलिए हमें इतनी तेज़ ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए। उतनी तेज़ ड्राइविंग में तो एक्सीडेंट हो जाता है। ओह वाह, ये क्या?
ओह बेबी तो अपने घर के पास पहुंच गई है। ये देखिए यहाँ तो बेबी का बहुत सुंदर सुंदर घर है। ओके बेबी तुम अपने घर चली जाओ। ओहो यहाँ एक बेबी तो जा चुकी है। ये देखिए बगल वाले घर में तो बेबी की सिस्टर इन्हें वेट कर रही थी। ओके एक और बेबी है। ओके ये भी इसी घर में रहती है क्या? हाँ ये भी बेबी तो इसी घर में रहती है। ओके एक बेबी और बची हुई है। ये बेबी तो इस वाले घर में रहती है, दूसरे घर में रहती है। ओहो बहुत ही बढ़िया। यहाँ सभी बेबीज आ चुकी है। क्या आप इसे काउंट कर सकते हैं यहाँ टोटल कितनी बेबीज है? ओके यहाँ तो 4 बेबीज है। नहीं यहाँ तो टोटल 5 बेबीज है। ओह वाह ये कौन आया है? ये तो स्पाइडरमैन आया है अपनी स्कूटी से। यहाँ तो एक बॉय भी आया है। ओह यहाँ तो डोरेमोन भी आया है। बहुत ही बढ़िया सभी लोग अपने स्कूटी से यहाँ आए हैं। ओके ओ नो ये क्या? ओ नो यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा मॉन्स्टर डायनासोर आ चुका है। ओ नो ये तो काफ़ी खूंखार है। इसकी दांत देखिए। ओह इसकी दांत तो बहुत ज़्यादा नुकीली है। ओ नो ये क्या? ये तो स्पाइडरमैन को गिरा रहा है। ओ नो ये तो बेबी को भी खाने जा रहा है। ओह यहाँ तो बेबी की जान बहुत खतरे में है। हमें तो बेबी को जल्दी से बचाना होगा। ओ नो यहाँ 2 और छोटा बेबी था। ओ नो इसकी भी जान खतरे में। यहाँ तो डायनासोर तो काफ़ी खूंखार है। ये तो बहुत गुस्से में लग रहा है। ओ नो ये देखिए डोरेमोन तो डायनासोर तो जीत ही नहीं पाया, बॉय भी नहीं जीत पाया। ओ नो ये तो काफ़ी गुस्से में लग रहा है। क्या स्पाइडरमैन इसे जीत पाएगा? ओहो हमें तो लगता है स्पाइडरमैन डायनासोर को गिरा देगा। ओके आगे देखते हैं। ये तो काफ़ी गुस्से में जा रहा है स्पाइडरमैन की तरफ। ओ नो स्पाइडरमैन को भी डायनासोर ने गिरा दिया है। हमारी मदद तो किसी ने नहीं कर पाई, डोरेमोन में भी नहीं, स्पाइडरमैन में भी नहीं। ओ नो अब तो बेबी के लिए सुपरमैन चाहिए होगा। ओके यहाँ कैप्टन अमेरिका आ चुका अपने बड़ी वाली बंदूक लेके तो गोली मारा गोली मारा गोली मारा गोली मारा। ओके ये तो लगता है इसे गोली मार के गिरा देगा। ओह वाह बहुत ही बढ़िया। ओहो बहुत अच्छा। ये देखिए कैप्टन अमेरिका तो डायनासोर को गिरा चुका है। ये तो इसे गोली मार रहा है। ओके गोली मारो गोली मारो। ओह वाह थैंक यू कैप्टन अमेरिका, तुमने तो डायनासोर को गिरा दिया। यहाँ ये क्या कर रहा है? ओह ये तो बर्फ में देख रहा है। कहीं कोई और डायनासोर तो छुप के नहीं बैठा हुआ है? कहीं कोई टाइगर तो नहीं छुप के बैठा हुआ? ओहो नहीं यहाँ तो कोई और छुप के नहीं बैठा हुआ है यहाँ। ओके थैंक यू कैप्टन अमेरिका, तुमने तो बेबी की जान बचा ली। ये डायनासोर तो बहुत ही खूंखार था। ओके तुम्हारी बंदूक भी बहुत स्ट्रांग है। अब तो बेबी के लिए कुछ खाने के लिए मंगाना पड़ेगा। ओहो वाह यार यहाँ तो एक फूड ट्रक आ चुका है। ओहो यहाँ फूड ट्रक में तो बहुत कुछ है खाने के लिए। आइए देखते हैं इसमें खाने के लिए क्या क्या है। ओह ये तो लॉलीपॉप है। ओके यहाँ से एक और लॉलीपॉप है। ये लो बेबी तुम्हारे लिए भी चॉकलेट आ चुका है यहाँ। ओके इसमें और क्या है? इसमें तो एक मिल्की बार है। ये तो छोटे वाले बेबी का फेवरेट चॉकलेट है। ओके छोटे वाले बेबी को इसे दे देते हैं। बहुत ही बढ़िया। ये क्या है? ये तो ओरियो बिस्किट है। वाह ये तो बेबीज़ का फेवरेट बिस्किट है। ये लो बेबी तुम अपना फेवरेट बिस्किट ले लो। ओके यहाँ तो एक और बिस्किट है ओरियो बिस्किट। ओहो यहाँ तो इतने बेबीज़ के लिए यहाँ बहुत सारा बिस्किट है। ओके ये लो बेबी तुम्हारे लिए भी यहाँ बिस्किट आया है। ओहो तुम लोग अब यहाँ मस्ती में खा सकते हो। ये क्या है? ओह ये तो टॉय है। यहाँ तो फ्रूट वाला टॉयज़ है। इससे तो बेबी कलर नेम भी सीख सकता है, कलर नेम। ओहो अब देखिए पूरे ट्रक में तो बस चॉकलेट ही बचा हुआ है, बाकी सब यहाँ फूड ट्रक खाली हो चुका है। आइए पूरे चॉकलेट्स को बेबी को दे देते हैं। ओके बेबी ये लो तुम लोग इस चॉकलेट्स में से शेयर करके खाना, क्योंकि शेयरिंग इज़ केयरिंग। ओके यहाँ तो बेबी के पास बहुत सारा कुछ खाने को हो चुका है, चॉकलेट भी यहाँ बिस्किट भी। ओके सब्सक्राइब द चैनल। ओके बाय बाय।